अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है सैयद माज गिलानी और आप देख रहे हैं माज इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों आज जो मैं आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ, ये वीडियो इस इलेक्ट्रिक बाइक की मोटर के बारे में है। तो आज हम इस इलेक्ट्रिक बाइक की मोटर को खोलने वाले हैं और चेक करने वाले हैं कि आया इस मोटर के गियर किस तरह के हैं, मेटल के हैं या प्लास्टिक के हैं, और गियर की डायरेक्शन किस तरह की है, और इसकी जो है शाफ्ट वो जो है मेटेलिक है या प्लास्टिक है, अंदर बेरिंग्स वगैरह हैं या नहीं। तो आज हम इसको खोल के चेक करने वाले हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा इसकी पावर है। तो उम्मीद है आपको व्हाट्स इनसाइड की वीडियो पसंद आएगी। तो लीजिए दोस्तों, ये है जी आज हमारे पास इलेक्ट्रिक मोटर। तो अब हम इसको खोलते हैं और देखते हैं कि आया इसके अंदर जो इतनी पावर है वो किस वजह से है, इसके अंदर जो घेर हैं वो किस चीज़ के बने हुए हैं और किस तरह के उनके ऊपर जो है झरियाँ हैं। तो देखते हैं आज इसको खोल के और इसकी पावर भी चेक करने वाले हैं कि इसकी पावर किन चीज़ की वजह से है, घेर की वजह से है या और कोई चीज़ है इसके अंदर। तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले हमें ये नट खोलने होंगे, तो मैं ये नट खोलता हूँ। तो लीजिए जी, सबसे पहले हम इसके ये नट खोल लेते हैं। तो लीजिए जी, हमने इसके जो है नट खोल लिए हैं। उसके बाद जो इसकी प्लेट है जिसके ज़रिए जो हमारी मोटर है अपनी साइकिल पे माउंट होती है, तो इसके बगैर जो है ये मोटर माउंट नहीं हो सकती साइकिल के ऊपर। तो इस प्लेट को हमने खोल लिया है। और ये जो मोटर दोस्तों बहुत ही अच्छी गियर मोटर है, क्योंकि आप इसको अपनी साइकिल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसके ज़रिए इलेक्ट्रिक कार भी बना सकते हैं, इलेक्ट्रिक साइकिल भी, और भी मुख्तलिफ़ चीज़ों में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसकी पावर जो है बहुत ज़्यादा है। उसके बाद जो है इसके ये 4 नट खोल लेते हैं। इसको खोलते हैं ताकि हमें इसके अंदर से जो है इसके गियर का पता चल जाए कि आया गियर कौन सा है। तो सबसे पहले मैं इसके ये 4 नट खोल लेता हूँ। तो लीजिए जी, आप देख सकते हैं हमने जो है इसके चारों के चारों ये जो नट हैं ये खोल लिए हैं। उसके बाद जो इसके ऊपर वाला कवर है गियर वाला, वो उसको अलग करते हैं। तो लीजिए जी, जैसे ही मैंने अलहदा किया है, आप इसके अंदर देख सकते हैं कितनी ज़्यादा ग्रीस लगी हुई है। और उसके बाद ये जो मुकम्मल हमारा गियर है जिसके ऊपर हमारी चैन लगती है, ये जो है मुकम्मल जो है अब मेटल का बना हुआ है, और जो गियर हैं वो भी टोटल मेटल का है। तो उसके पर आप यहाँ पर भी देख सकते हैं ये जो है हमारी चैन वाला हिस्सा, ये टोटल इसके साथ शाफ्ट के ज़रिए एक कनेक्ट है। और ये जो शाफ्ट है इसके दरमियान ये भी जो है मेटल की है। तो मेटेलिक शाफ्ट है और मेटेलिक जो है इसके गियर है, और मुकम्मल जो है ग्रीस में ये मिला हुआ है। उसके दरमियान जो है एक बेरिंग लगा हुआ है, क्योंकि इसके दरमियान यहाँ पर एक बेरिंग है। इस बेरिंग की वजह से इतना ज़्यादा फ्री ये मूव करता है। तो भैया आप ये देख सकते हैं कितना ज़्यादा फ्री मूव कर रहा है। तो ये होता है इसके अंदर। और उसके बाद इसके अंदर होता है जी एक और बेरिंग, जो कि इंटरनल साइड पे इसकी जो ये वाली शाफ्ट वाला जो हिस्सा है ये इधर बेरिंग में लग जाता है, और इसकी वजह से ये बिल्कुल फ्री हो जाता है। और उसके अंदर ज़रा भी जो है हार्डनेस नहीं होती बेरिंग की वजह से। तो ये ज़रा भी जो है लोड नहीं लेता जब भी मोटर को चलाते हैं। उसके बाद ये आप देख सकते हैं एक और शाफ्ट इसके अंदर लगी हुई है। मैं आपको थोड़ा और नज़दीक करके दिखाता हूँ। ये भी आप देख सकते हैं ये जो लगी हुई है ये एक और शाफ्ट है। ये जो शाफ्ट है दोस्तों ये हमारी मोटर की है, क्योंकि इस शाफ्ट के ज़रिए ही हमारा जो है ये इस शाफ्ट के ज़रिए ही जो हमारा बड़ा गियर है ये काम करता है, क्योंकि इस शाफ्ट के ऊपर जो है गियर्स बने हुए हैं, और जिसकी वजह से ये जो बड़ा गियर है ये हमारा काम करता है। जैसे मैं इसको बैटरी पे चलाता हूँ, आप देखें इसकी स्पीड कितनी ज़्यादा है, और हमारी जो शाफ्ट है वो फुल स्पीड में मूव करना शुरू हो जाएगी। हालांकि अगर गियर लगता है तो फिर इसकी जान ज़्यादा हो जाती है गियर की वजह से। अब आप देख सकते हैं हमारी जो शाफ्ट है ये चल रही है। तो अभी जो है ये बिल्कुल सिंपल सी शाफ्ट है, तो उसके साथ कोई गियर कनेक्ट नहीं है, इसलिए अभी इसमें बिल्कुल भी पावर नहीं है। तो जैसे गियर कनेक्ट होगा इसकी पावर फुल बढ़ जाएगी। तो ये सिंपल शाफ्ट है। अगर हमारी जो पिछली मोटर थी जो हमने पहली इलेक्ट्रिक बाइक बनाई थी उसके सिंपल इस तरह की ही मोटर थी, बस उसके अंदर गियर्स नहीं थे। लेकिन इसके अंदर जो ये गियर्स हैं इसकी वजह से इसकी जो पावर है डबल हो जाती है, और ये अच्छा खासा लोड उठा सकती है, चाहे वो इलेक्ट्रिक साइकिल हो चाहे वो इलेक्ट्रिक कार हो। तो उन दोनों में यूज़ करने के लिए ये बेहतरीन है। ऊपर से ये जो गियर है ये भी मेटल का है। आपको इस चीज़ की टेंशन नहीं है कि ज़्यादा लोड डलने पर ये आपकी जो गियर है ये कहीं टूट ना जाए, ये ख़राब ना हो जाए। तो ये जो गियर है ये ख़राब होने वाला नहीं है इतनी जल्दी,
तो ये टोटल मेटल का है। तो अब हम इसको वापस जोड़ देते हैं और फिर इसको चला के चेक करते हैं एक दफ़ा फिर। तो लीजिए जी, मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। उसके बाद मैं फिर दोबारा चलाता हूँ इसे और आपको दिखाता हूँ इसकी पावर। ये आप देख सकते हैं अब जो है इसकी पावर ज़्यादा हो चुकी है और इसकी जो स्पीड है वो कम है। इसकी जो स्पीड आप 24 वोल्ट पे इससे डबल हो जाएगी, लेकिन इसकी जो पावर है 12 पे भी इतनी ज़्यादा है, ये मेरे हाथ से भी नहीं रुक रही, बहुत ज़्यादा इसकी पावर है दोस्तों। तो ये जो आती है ये 24 मैक्सिमम 24 वोल्ट और 250 वाट में आती है। और इसमें एक और मॉडल है जो कि 24 वोल्ट 350 वाट में है। और उसके बाद एक और मॉडल आता है जो कि 36 वोल्ट 350 वाट में होता है। तो ये मुख्तलिफ वोल्टेज और मुख्तलिफ वाट में मिल जाती है आपको चाइना से। तो चाइना से ही आप इसको बाई कर सकते हैं। अगर आप पाकिस्तान से बाई करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है इस मोटर को बाई करने का, तो वहाँ से भी आप चाहें तो इसको बाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी इस मोटर के हवाले से। क्या है, इस मोटर के अंदर जो गेयर होते हैं वो किस तरह के हैं, मेटालिक हैं, ये प्लास्टिक के हैं। तो इससे हमें पता चलेगा कि इसकी गियर बहुत अच्छे हैं, मेटल के हैं, ऊपर से इसकी मजबूती बहुत ज़्यादा है, टोटल मेटालिक की बनी हुई है ये। तो उम्मीद है दोस्तों आपकी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा हमारी वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है और आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। और दोस्तों गिव अवे के लिए 53 के सब्सक्राइबर होने वाले हैं। जैसे ही 55 हो जाएंगे तो गिव अवे का रिज़ल्ट अनाउंस हो जाएगा। तो तब तक के लिए आपके पास मौका है, जितनी जल्दी हो सके गिव अवे में शामिल हो जाएं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।